हेलो गाइस, वेलकम टू कुक विद संचिता। सो गाइस, आज मैं बनाऊंगी आपके लिए हल्दी वाला दूध। इसलिए जिसके जल्दी कफ एंड कोल्ड होता है तो मैं आपको आज हल्दी वाला दूध बना के बताऊंगी। अंदर जाने से पहले मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। सो गाइस, चलते हैं वीडियो के अंदर। सो गाइस, मैंने एक भगोना गैस ऑन कर लिया है और मैं इसके अंदर मिल्क डालूंगी फुल बड़ा कप। तो सो गाइस, इसके अंदर मैं सबसे पहले डालूंगी इसके अंदर मैं डालूंगी तुलसी के पत्ते। इसके अंदर डालूंगी मैं अर्जुन की छाल। फिर मैं इसके अंदर डालूंगी दालचीनी। अब मैं डालूंगी एक पिंच हल्दी। सो गाइस, हल्दी मैंने इसलिए डाली है कि ये कफ को भी जल्दी से रिकवर कर लेता है। और आप भी अब इसके बाद मैं डालूंगी लौंग। ये मैंने 3 लौंग डाल दिए हैं। डालूंगी इसके बाद तेज पत्ता। आप देख सकते हैं मैंने 2 तेज पत्ते डाले हैं। सो गाइस, हम इसको हिला लेंगे, ये सब मिक्स हो जाएगा। अभी हमें इसके अंदर उबाल लगाएंगे। इसके अंदर हम 5 उबाल लगाएंगे। अब इसके अंदर ऐड करूंगी मैं जिंजर। देख सकते हैं आप मुझे, ये मैंने जिंजर डाल दिया है। अब इसको मिक्स कर दूंगी। देखिए, अब हमारा उबाल आने वाला है एक और देर तक। देखिए गाइस, ये हमारा 1 उबाल आ गया है। अब इसको हम फ्लेम को कम कर देंगे और हम इसको थोड़ा सा और उबालेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं कितना। सो गाइस, देख सकते हैं आप हमारे 5 उबाल आ चुके हैं। अब फ्लेम को बंद कर दूंगी। मैंने ये कप लिया है, बड़ा मग लिया है, इसको पोर करूँगी। आप देख सकते हैं गाइस, ये मिल्क हमारा तैयार हो गया। सर्दी जो जिनकी कफ बहुत ज़्यादा बनता है, बहुत जल्दी ठंड लग जाती है, और आजकल बच्चों को भी, छोटे छोटे बच्चों को जल्दी ठंड लग जाती है, तो आप हल्की सी हल्दी डाल सकते हैं और ट्राई करें। मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। प्लीज़ कमेंट करें मुझे कि आपको ये कैसा लगा। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।